आज की इस वीडियो में आप जानोगे दुनिया के सबसे छोटे बड़े और खूबसूरत रैबिट के बारे में। नंबर 1, कोलंबियन बेसिन पिग्मी। ये खरगोश दुनिया का सबसे छोटा खरगोश है, जो कि एक बेहद ज्यादा मुलायम बॉल जितना है। इस रैबिट का वजन 400 से 450 ग्राम है और साइज 9 से 12 इंच है। ये पिग्मी रैबिट भोजन के लिए इन छोटी झाड़ियों पर निर्भर रहता है, लेकिन इन झाड़ियों के खत्म हो जाने से जंगल से ये रैबिट पूरी तरह विलुप्त हो चुका है। नंबर 2, मिनी लूप। ये दुनिया का सबसे क्यूट रैबिट है, जो कि बहुत उछल कूद करता है और डॉग्स के जैसे शैतान भी है। नंबर 3, फ्लेमिश जायंट। ये रैबिट्स की सबसे बड़ी स्पीशीज है, जो कि बहुत ज्यादा लॉयल, जेंटल और